सो गाइज वेलकम बैक टू द पार्ट फोर ऑफ द सीरीज। थोड़ा लेट हो गया है आई नो, बट इसमें हम लोग कोलैब कर रहे थे विद सनी वीडी। भाई जैसा दोस्त है, उसने भी यूट्यूब चैनल चालू किया है, तो वहाँ से मैंने कोलैब करवाया है। दो बंदे बुलाए थे, मिस्टर बबल्स एक का नाम है, बहुत ही ज़्यादा बड़े मिस्टर हैं ये लोग, ठीक है। और दूसरे है स्केलेटन, जिसके तुमने शॉर्ट्स देखे ही थे रिसेंट मॉन्टाज में, बहुत ही ओपी प्लेयर है भाई, ठीक है। तो हमने बुलाया था, एंड सिंस आई नोटिस कि भाई थोड़ा बोरिंग हो रहा है, सिर्फ मेरी मैं कमेंट्री का रिएक्शन दे रहा था बेसिकली, तो हमने इसमें काफ़ी कमेंट्री भी करी है, थोड़े फनी मोमेंट्स भी क्रिएट करे हैं। वी हैव ऑल्सो प्लान्ड सरप्राइज फॉर द सब्सक्राइबर्स इन द एंड ऑफ द वीडियो। और कुत्तों सुनो, वीडियो पूरी देखना, स्किप मत कर देना, ठीक है, वरना एक एक घर पे फोन ला के पूछूंगा कि क्या चक्कर है भाई, क्यों स्किप किया, ठीक है। तो लास्ट में सरप्राइज भी रखा है छोटा सा, ठीक है, तो वो भी देख लेना। आई होप यू एंजॉय, एंड अगर तुमको ऐसे ही पसंद आ रहा है कि हमको कमेंट्री करनी चाहिए, तो भाई प्लीज डू मेंशन इन द कमेंट्स, एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। नाउ एंजॉय। Here he comes. Mihai's looking worse. Thank God he has his granddaughters here to help him out. They're sisters, 15 and 10. Engaging the enemy in combat so we could use his physiological data to improve the drones had always taken a toll on Mihai's body. But today, he was really showing his age. The drones we based on his data were being taken down at a faster rate now compared to when the war began. When Mihai found that out, he insisted on flying to the front lines to see it for himself. Sometimes he could be so stubborn. His age wasn't the only thing affecting his health. Over the years, flying at high altitudes for prolonged stretches of time had ravaged and poisoned his body. But he was a man of grit. Today, after 28 years, he saw combat again. If his flight suit still wasn't good enough to protect him, I can't imagine how many G's he hit today during the battle. As a pilot, he exceeds all our expectations. It's going to take a bit more tweaking before our drones can match his skill. How penal is this penal unit, you ask? This place is a shithole. If you took the stink of all the corruption in the world, then corralled it all in one place, that would give you a pretty good idea of what the air smells like around here. We got all kinds of critters, too. Everything from flea-ridden guards, rabid dogs, and a mechanic doing a stretch for life. I can't forget the rats. Yeah, we got those. And some pilots who got their wings clipped, too. One's a great pilot, but a lousy thief. One's a gambler with no luck. And one's an anarchist with no balls. Their job here was to rev the engines on the fake runways. The idea was for Aruja's spy satellite to pick up the heat sig. Even though there weren't any real fighters here, it looked like it on their infrared. I bet you're wondering, if Aruja lost the war, how come they still have a spy satellite? Because someone over there was smart enough to train a bunch of computer nerds to hack into half of Osea's satellites. That's how come. Every now and again, I'd try to bust out. And every single time, those damn dogs would drag me right back. When I was in my cell, I'd hear this voice coming from the guards room. It was the Aruzian princess rallying her people on the Aruzian national broadcast. All us prisoners had become big fans of hers. You want to hear something funny? The guards were big fans too. I swear to God, every time she was on the air, they'd turn up the volume on the radio and sit there listening. I could see how someone like her could win the hearts and minds of soldiers and workers alike. When the princess said something, you could tell she meant every word. Lately, she'd been having more fun with her speeches, and that made her seem even more charming. You could say her charm was like a virus. Whenever she'd point out stuff that was wrong with Osea, the prisoners in here went nuts.
Hell, if anyone knew how messed up Osea was, it was the prisoners. They'd shout, "Burn Osea down." No way am I just gonna sit here and rot away in this hellhole. Dark blue. Instead of building fake-ass planes to trick Aruja, I'm gonna build one that'll really take off. You can count on that. A number of anti-air radars have been set up around the space elevator. However, अरे तो रडार है ना भाई उनके उनके पास है हमारे पास नहीं है सबसे शो ऑफ रडार कर रहे हो हैं दो चार सैटेलाइट आगे ज्यादा करे क्योंकि हमारे बेस पर अटैक कर गया हमारे पास रडार नहीं थे हम अटैक करने आए थे उनके पास रडार है तो ये चीटिंग है ना इनके पास रडार है हमारे पास नहीं इक्वल टर्म्स पे नहीं खेल रहे हां ये गलत होता है ये तो डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं भाई ये स्पेस एलिवेटर देख लो भाई लोग तो करने का रडार ग्राफिक्स बहुत ओपी है प्रेजेंटेशन की आईफिल टावर आ गया क्या कम होता है स्पेस एलिवेटर है आईफिल टावर इससे पता चलता है कि ये हमारे चैनल फॉलो नहीं करते 3D है 3D आईफिल टावर बिल्डर भाई लोग हम लोग उड़ाएंगे MiG-29 भाई ये बिना देखे MiG-29 वो प्लेन है जो एयरफोर्स और नेवी दोनों इस्तेमाल करते हैं अपने करेक्ट एकलौता जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वहां पे MiG-29 लॉन्च करते हैं एंड वन ऑफ द बेस्ट इंडियन एयरफोर्स बेस्ट क्राफ्ट हां ये लो ब्रीफिंग ले लो केजी से केजी करेगा ब्रीफिंग यस गाइस बॉयज एंड गर्ल्स वेलकम बैक टू द स्ट्रीम दिस इज द MiG-29 मिस्टर पायलट यार कैमरे में देख लो ना एक फोटो है सर एक फोटो स्ट्रिक्ट है वो काय का स्ट्रिक्ट है इधर देखना सावधान पोजीशन प्लेन में सावधान बैठा है अटेंटिव एट ऑल टाइम्स ये देख ये वाला साइन तो जो उसमें बना हुआ है ना ट्रिगर्ड अबे ट्रिगर है वुल्फ है और ट्रिगर देख ट्रिगर लिखा हुआ है ये ट्रिगर्ड इंसान ने स्पॉन्सर किया क्या स्पॉन्सर बट ट्रिगर इंसान ट्रिगर भाई साहब देख रहे हो तो सॉरी ओए नहीं है entering operation area aur ye hawai aasman ki unchaiyon mein ye aasman ki unchaiyon mein aaya hu main charon taraf baad dekhne bahut log ke beech mission is over stay out of enemy radar abhi main gira abhi chok diya tha bhai na nahi chale jata main pehle hi pooch raha tha isse isko uda dena aata hai ki nahi raha se bachne ke liye humko load na padega बारिश नहीं है बादल पानी होते ना साइंस पढ़ी हो तो नहीं क्यों पढ़ी नहीं भाई साइंस क्या होता है इंजीनियरिंग कर रहे लौंडा साइंस क्या होता है वाह नहीं मैं आता था एक साइंस ऑफ स्टूपिड होता और स्टूपिड तो है हम तू होता अरे डिस्कवरी के बाद वाले चैनल्स पे आता था नेशनल ज्योग्राफिक पे आता था मनीष मल्होत्रा कौन था मनीष हां मनीष मल्होत्रा आता था मल्होत्रा था कौन था साड़ी साड़ी डिजाइन बनाता था अपनी साड़ियां दिखाता था मैं भाई साइंस कहां से आऊं घूम के आऊं फिर यहां से आऊं पतली गली से पतली गली वो नहीं आंटियों के बीच में जाते थे पूरा नाम दिखाइए जाए क्यों यहां पे बहुत ही नजदीक से जाते हुए सामने आईफिल टावर दिख रहा है पानी कुमार साहब ये वैसा सीन है जैसे छोटे बच्चे घर आए मेहमान के सामने से मिठाई लेके जाते थे कोई मौका नहीं दिया किसी को चुपचाप अभी सामने निकलते हुए ओह भाई ये क्या Missile incoming! Mitchell. H2, target destroyed. Caution.
ओए राम सर राम सर फोड़ दे सब कुछ तोड़ दे आग लगा दे अरे दो मिसाइल तेरे पे बचा अरे अपने पे नहीं आती मिसाइल क्लाउन कौन था क्लाउन मेज वन आई थिंक मेरा सुपीरियर पर करता कुछ नहीं है तभी तो सुपीरियर है तभी तो क्लाउन एक नंबर ये प्लेयर छोड़ी मैंने देर वो दिवाली के पटाखे नहीं वो जिससे ड्रॉप आता है वो वाला ओपी बहुत हाइट गेन करके ना उतर ना इंजन ऑफ करके कौन देख रहा है मंडेगा इसे इसे म्यूट करो इंजन ऑफ करके हाइट गेन मैंने बोला हाइट गेन करके इंजन ऑफ करके मार पूरी बात समझ कर इंजन ऑफ करके हाइट गेन कर अबे लड़का प्रो है तो समझा समझा कर इसका ऑटो एम काफी अच्छा मैंने लिखा था ना उसका कोड मैंने लिखा था कोड वाह बहुत ऊपर ले आया अंदर से निकाल मोहन जी हां मैं भी वही बोल रहा ऊपर वाले जी आप ऊपर वाले इस हेलीकॉप्टर का नाम क्या है ये चिनूक है भाई ये चिनूक है चिनूक जिंक्स भाई ये चिनूक नहीं है ये हॉट डॉग है चिनूक है कितनी की शर्त ये हॉट डॉग है आई डोंट केयर ये हॉट डॉग है ओ यू मिस्ड सो गया अरे ये मिसेस अरे तुम प्रोनेस देख अरे ठोक दे प्लेन ठोक के मारने का प्लान तो वही था ये आगे नोकी लगी है ना उसे मारो अरे ओ भाई ऐसा लग रहा है मैं ही बैठा हूं अंदर अच्छा हां तुमको एक चीज दिखाता हूं मैं ये देखो Yeah. Oh, yeah. ये क्या हो रहा है अच्छा ऊपर से देख रहा था बंदा ध्यान नहीं दे रहा अपने प्लेन पे ज्यादा इम्पोर्टेंट है बादल ज्यादा इम्पोर्टेंट मुंजी इतना ओरिजिनल है तो एक आधा गलत बटन दबा के दिखाओ क्या होता है किसी के घर में मारना चल ले आज हो जाए आज तो कोर्ट वर्से कराएंगे सिविलियन कैजुअल्टी मेरे का घर होगा बिहार में है ना तो अब वो बंद कर कुछ नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ सिविलियन मार दिया चौंधन की छड़ी मेरे को यही वाला घर थी भाई जो मिसाइल से भी ना टूटे पूरी बिल्डिंग चाहिए अबे ये पता है किसने बनाया मैंने अंबुजा सीमेंट सस्ता नहीं सबसे अच्छा यार पार्टी सॉन्ग क्यों है इसके बीच में बज रहा पोकेमोन वाला सॉन्ग क्यों बज रहा है अरे भाई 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 लेट्स गो फॉर इट लेट्स गो फॉर इट Yeah, ऐसे ऐसे बीच में बीच में बहुत स्लो कर लिए ओह ये ऐसा ही है मिशन पास रिस्पेक्ट प्लस कर ले तो तुम मिशन पास कर ले अभी और ऊपर से स्पीड से जाने यार स्पीड से 3000 नॉट्स की स्पीड पे जाने यार नॉट भाई क्या बोल रहा है ये 1000 बार बच्चे करते हैं ओ इधर जगह नहीं हट जा जस्ट एंड ठीक आएंगे और बंदे आ गए भाई ओ बेचारा बच रहा ड्रोन अरे हमारा मदर गूज वन का है हां जाओ पिज्जा लेके यार सोचो पिज्जा डिलीवरी होने लगे ड्रोन से मजा ही आ गया
अरे सही में मजा आ रहा है, लेकिन इंडिया में हो नहीं सकती ना, लोग पत्थर मार लेंगे। ये कब उड़ाने का इरादा है? अब उड़ेगा, वाह। ओ ये अब टूटेगा। ओ ये टूटा भाई, तो ले गए भाई, ले गए भाई, ले गए। सारी मार, सारी मार। अरे भाई ओ फिर हो गया भाई, ये क्या हो रहा है? टूटा नहीं अब तक। ब्रूम्पा What the hell is that? ये मरा, ये मरा। ये भी ड्रोन था क्या? ये एलन वॉकर के ड्रोन लग रहा है, छोटे छोटे। एलन वॉकर वो जो उंगलियों पे चलते हैं। जंप करियो एक बार, पैराशूट निकाल लो। वो फीचर नहीं गेम के अंदर। ड्रोन ही नहीं मर रहा वो भाई, क्या चल रहा है? मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा। सारे ड्रोन तो है ना, मदर गूस को। प्रेसिडेंट कहाँ पे है? उस मदर गूस वन के अंदर है। मुझे उसी को उड़ा रहे हो तुम लोग। अबे मैंने नहीं मारा, मर गया प्रेसिडेंट, मर गया। ओ भाई हेलो, प्रेसिडेंट वाली चुनाव के लिए कौन आना चाहता है? मैं पहले चुन रहा हूं। आए आए, ए मैंने नहीं मारा बे। ये किस, वाह ये बनेंगे कमांडर। जेट उड़ा दिया भाई। अबे मैंने नहीं मारा भाई, ये दूसरा जेट उड़ा रहा है। अबे नहीं नहीं, स्टोरी एक्चुअली स्टोरी में लग रहा है, कोई होना था। ये बाड़े में प्रेसिडेंट मार दिया हमारा। बताओ प्रेसिडेंट मार दिया मैंने, चीफ कमांडर ऑफ द फोर्सेस। वेरी गुड ट्रिगर। वाह क्या है, क्या है वे? मार्शल बर्ड, ये वो बड़ा वाला। यू विल गेट टू नो अबाउट इट इन पार्ट 3 में मिलेगा, पार्ट 3 में मिलेगा ये। मैंने वाला ठेकड़ा लग रहा था। अरे ये किसका दिया? क्या कैप्टन अमेरिका दिखा है? अरे हां ठीक है, उसकी वो रेड स्पेल की हो रही थी ना, वैसी वैसी फ्लाइट है वो। The operation to rescue former President Harling has failed. Sadly, there is no hope he survived. Trigger, you are suspected of assassinating assassinate. The president. There will be an inquiry. There will most probably be a court martial. भाई court martial कर दिया। चल फिर जेल जा दे पहले। तूने court martial बोला हो गया भाई। भाई मैंने कहा था मजाक में बोला था। तो थोड़ा ऊपर होगा नहीं? court martial क्यों भाई? उड़ने किसी और चीज के लिए निकालते हो तेरे को? भाई मैंने तो मारा भी नहीं। So this is a special part, जहाँ हम अपने subscribers को shout out देंगे for making exceptional comments. कमेंट्स क्या ही बोलूं, ज़्यादातर तो तारीफ है। अब तारीफ किसको पसंद नहीं होती है, ठीक है? तो तारीफ हम सुनाएंगे, और कुछ अगर एक्सेप्शनल फनी होगा तो वो भी पक्का बताएंगे, ठीक है? सो द फर्स्ट कमेंट कम्स फ्रॉम साहिल मलिक। इस ये जो भाई है ना, इतना लॉयल सब्सक्राइबर है, हर वीडियो पे कमेंट मिलेगा बस बंदे का, ठीक है? कमेंट इज, नो वर्ड्स टू एक्सप्लेन माई फीलिंग्स, the best video I have ever watched on this platform, lit lit lit, oh itna pyar, wah Sahil bhai dil garden garden ho gaya, this channel deserves millions of subscribers, karwa do yaar, hai Sahil bhai karwa do, hai hum bhi wait hi kar rahe hain sir. Next comment comes from #befikre69, bhai kitna to copy mat kar 69. Oh, so good! ये भगवान क्या बढ़ रहा हूँ मैं, ये I could literally kiss you right now. Okay, इतना प्यार देने के लिए शुक्रिया, but no need to get physical. Online ही ठीक है. Thank you #befikre69. इतना प्यार, वाह जी वाह, मजे आ गए. Next comment comes from Alpha Kawe. Kawe Kawe, which is Alpha Kawe, feels like Car 98 is a best sniper. Aam ko bhul ke bhai saab.
Ziptonic. Car 98 is not a sniper. It is a machine gun. Oh my god. ये रैप गॉड पे आएगा पक्की बात है. रक्षा अच्छा दिया तूने रिजर कमेंट्स का आई मस्ट से. अगला कमेंट है ड्रेक्सटन गेमिंग. ड्रेक्सटन गेमिंग एम आई ड्रीमिंग और यू डिड इट टू फास्ट यू आर गॉडमैन. मैं ही ब्रह्म हूँ. ओ भाई मैं ही ब्रह्म हूँ. सैल्यूट टू योर वर्क. आई वॉज डेड वॉचिंग दिस मॉन्टाज. अभी तक कमेंट किसने किया सुबह ब्रो. भाई कमेंट किसने किया और इतना काला दिल क्यों है यार. थोड़ा अच्छी बात फैलाओ. यू शुड नॉट गो ओवर द डार्क साइड. ठीक है स्टे ऑन द लाइट साइड. ये हमारे योड़ा साहब भी बोलते हैं स्टार वॉर्स में स्टे ऑन द लाइट साइड. अगले कमेंट की तरफ प्रस्थान करते हुए बाय एपी गेमिंग. द सॉन्ग इज रैप गॉड एंड फॉर मी ब्रो यू आर मॉन्टाज गॉड. भाई तूने मॉन्टाज देखे इशू वगैरह के. भाई वो मॉन्टाज का लेवल तो अभी अचीव करना बाकी है. बाकी अगर आपको ऐसा लगता है तो हम इसमें आपको हम रोक नहीं सकते. तारीफ के लिए शुक्रिया. अगला कमेंट आता है अरोमा 815 में. ऐसा क्या है भाई अरोमा भाई साहब और बहन जी. ब्रो लिटरली सैल्यूट. सैल्यूट टू योर हार्ड वर्क. आई नो इट वॉज हार्ड टू एडिट. आई कैन फील योर पेन. You can feel my pain. और मां भाई साहब क्या बहन जी सेंटी कर दिया आपने तो. This world shall know pain. ये रेजर भाई एड्रेस निकाल इसका. आगे बढ़ते हैं. अगला कमेंट बाय मोंटी धांडा. अरे भैया हमारे रुपए भी फंसे हुए हैं सेम बंदे पे. ए रेजर कितने पैसे लिए हुए तूने. क्या चल रहा है. हमारा भी देखो थोड़ा. मोंटी भाई साहब आज हम एक वादा करते हैं आपसे. अरे आंसू रुक जाए यार. सेंटी कर दिया अरोमा भाई साहब ने या बहन जी ने. हाँ तो मोंटी भाई साहब हम आज आपसे वादा करते हैं जिस दिन हमको हमारे पैसे मिल गए उस दिन आपको आपका हिस्सा ज़रूर मिल जाएगा. तब तक के लिए उम्मीद ना छोड़े बिकॉज हम और आपको मालूम है कि किसी लेजेंड ने कहा है प्रोग्राम में थोड़ा चेंज रहने का. संडे को संडे को मस्त ना धोके आ. रिस्क है तो इश्क. देखो मैं सिगरेट नहीं पीता पर जेब में लाइटर जरूर है धमाका करने. सो गाइस डू कमेंट ऑन दिस वीडियो. जहां भी तुमको मीम्स लग रहे हैं मीम्स बनाओ और जहाँ भी तुमको लगता है कोई फनी पार्ट है या कोई तुमको पार्ट अच्छा लगा या बुरा लगा है कमेंट एवरीथिंग यू वांट. गिव अस फीडबैक. उसी से चैनल ग्रो होगा. एंड पार्ट 5 में मिलेंगे और पार्ट 5 में देखते हैं क्या रहता है. अभी तो हमने कोलैब किया था हमारे सनी वीडी गेमिंग के साथ में. सनी वीडी का भाई मेरा भाई है. उसका चैनल सपोर्ट करो भाई. अभी जस्ट भाई ने चालू किया है. प्लीज़ थोड़ा देखो. मिलते हैं आपसे पार्ट 5 में. तब तक के लिए अलविदा. हम जाते हैं कोर्ट मार्शल कराने. बाय.